इस स्कूटर में आपको इंजन तो नहीं मिलेगा, लेकिन हगने की सुविधा आपको जरूर मिल जाएगी, जो कि आपको दुनिया के किसी भी स्कूटर में देखने को नहीं मिलती। और इसके बाद आती है हमारी डुगाटी V4, जिसके अंदर आपको 2 टायर्स और गत्ते के अलावा घंटा कुछ देखने को नहीं मिलता। और इस बाइक की सबसे बड़ी खासियत ये है कि यह बिना बैटरी पेट्रोल के चलती है। एंड नंबर 1 सुपर बाइक देखने से पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपनी फेवरेट बाइक का नाम कमेंट में जरूर लिखना। वेल, नंबर 1 पर आती है हमारी ये सुपर बाइक।